हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवा जैक और आप देख रहे हैं कस्टम एक्ट। दोस्तों, अगर आपकी भी गाड़ी बंद हो चुकी है तो आप घबराइए नहीं, मैं आपको उसके ऊपर इलाज बताता हूँ। तो जैसे कि देखिए, आपको यहाँ पे मीटर शो हो रहा है, तो इसके अंदर लाइट वगैरह सब बंद है, इग्निशन ऑन है। देखिए, अब फिर से बताता हूँ करके, तो ऑन कर दिया। सेल्फ भी उठा रही नहीं है अभी, तो सबसे पहले तो लाइट ही बंद है पूरे। ये देखिए सेल्फ। तो इसका मेन रीज़न क्या है, तो वो है बैटरी। अगर हमारा बैटरी का कनेक्शन रिमूव हो गया तो यहाँ पे आपको कुछ भी शो नहीं होगा, लाइट ऑन नहीं, सेल्फ नहीं उठेंगी, कुछ भी नहीं। तो ये म्यूज़िक सिस्टम का भी सब बंद है। तो हमको जाना होगा बैटरी की ओर। तो खोल लेंगे बोनेट और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, ये देखिए बैटरी का कनेक्शन निकल चुका है। अगर हम ब्रेकर पे से या खड्डे वगैरह में से गाड़ी को फास्ट लेके जाते हैं तो ये कनेक्शन ढीला हो जाता है यहाँ से। तो अब कनेक्शन को हम प्रॉपर लगा देंगे और फिर दिखाएंगे आपको कि अब पावर आ चुकी है गाड़ी के अंदर। तो ये देखिए पावर आ चुकी है। अभी इग्निशन ऑन करके बताता हूँ मैं। तो बैटरी का ही प्रॉब्लम था, उसका कनेक्शन ढीला हो चुका था, इसलिए मीटर के अंदर लाइट नहीं आ रही थी, सेल्फ नहीं उठा रही थी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।